हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई हुई है महिंद्रा जीतो। इस गाड़ी में डीएफ का एरर आ रहा है। नो स्टार्ट, 61 किलोमीटर के बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ऐसा कुछ वार्निंग दिखा रहा है क्लस्टर पे। तो अभी हमने नीचे यूरिया का टंकी देखा तो यहाँ से डोजिंग वाल का मॉड्यूल का जो लाइन है वो बाहर पड़ा था, ऐसे ही क्रैक हो चुका था। यहाँ से यूरिया का जो डोजिंग वाल का लाइन है वो क्रैक हो चुका था। तो अभी हमने इसमें पुराना डोजिंग वाल फिटिंग किया है, कंप्लीट फिटिंग करके। अब देखते हैं स्कैनर में कौन कौन से फॉल्ट्स हो रहे हैं। स्कैनिंग का प्रोसेस चालू है अभी और देखते हैं कौन से फॉल्ट करंट में दिखा रहे हैं। अभी करंट में एससीआर के 3 फॉल्ट कोड्स हो रहे हैं और एससीआर रिले स्टॉक ओपन का ये पेंडिंग में आ रहा है। तो इसको एक बार सभी को क्लियर मारते हैं। क्लियर करके देखा तो एससीआर रिले स्टॉक ओपन का पेंडिंग में वो कोड नहीं क्लियर हो रहा था, वापस पेंडिंग में दिखा रहा था। तो कुछ प्रॉब्लम होगा, तो हमने इसका सॉल्यूशन कैसे किया वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। एससीआर रिले स्टॉक ओपन का ये कोड शो हो रहा है और हमने इसकी वायरिंग चेक की तो यहाँ नीचे 2 वायर क्रैक हो चुके थे। ये दोनों वायर ऐसे ही बाहर पड़े थे। तो ये वायर की वजह से जो फॉल्ट कोड है एससीआर रिले का वो पेंडिंग में दिखा रहा था, एससीआर का फॉल्ट क्लियर नहीं हो रहा था। तो अभी दोनों वायर को हमने कम्प्लीटली फिटिंग किया और वापस स्कैनिंग किया। अभी जो एससीआर रिले का फॉल्ट था जो हिल्ड फ्रॉम पेंडिंग में चला गया है, आप देख सकते हो एससीआर रिले का स्टॉक ओपन पेंडिंग में चला गया है कोड हिल्ड में। तो अभी कंप्लीट हो गया है। जो दोनों वायर क्रैक हो चुके थे वो हमने कंप्लीट फिटिंग कर दिए और अभी क्लियर मार्क के देखते हैं। और ये एससीआर का 3 फॉल्ट कोड है, उसका सिस्टम है, गाड़ी को रनिंग करवाना पड़ेगा 5-6 किलोमीटर बाद में वो ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले हम इसका प्रोसेस कर लेते, स्प्रे फर्स्ट फिलिंग टेस्ट और डोजिंग वाल का दोनों का सब ये चेक कर लेते हैं पहले। एससीआर फर्स्ट फिलिंग टेस्ट अभी कंटिन्यू चालू है। इस तरह 2-4 स्टेप स्कैनर से करने पड़ते हैं, बाद में गाड़ी को रूटीन करवाना पड़ता है। रूटीन कंप्लीट सक्सेसफुल हो गया है फर्स्ट फिलिंग से। उसका प्रेशर का भी टेस्ट मार लेते हैं एक बार, वो भी कंप्लीट हो चुका है। इस तरह 5-6 ये कंप्लीट करने पड़ते हैं स्टेप, बाद में गाड़ी को 5-6 किलोमीटर रनिंग करवाना पड़ता है। अगर आपके पास भी ऐसा कोई फॉल्ट आए तो एक बार वायरिंग वगैरह वो चेक कर लीजिएगा और रिले वगैरह फ्यूज़ वगैरह वो भी चेक कर लीजिएगा। इस तरह फॉल्ट कोड शो है पेंडिंग में। तो अभी वर्क हमारा कंप्लीट हो चुका है। अभी गाड़ी का ट्राई मार रहे हैं, जो एरर है वो उसको रिमूव करना है। डीएफ एरर अभी ये ऑटोमेटिकली चला जाएगा, 2-3 किलोमीटर गाड़ी चलेगा या तो 5-6 किलोमीटर के बाद जाएगा, क्योंकि सिस्टम अभी कंप्लीट हो चुका है इसका। ये देखो आप, यहाँ पे जो वार्निंग था वो ऑटोमेटिकली चला गया है। अभी हमने गाड़ी को सिर्फ रनिंग करवाया है 5-6 किलोमीटर। तो इस तरह कोई भी फॉल्ट हो आप इस तरह निकाल सकते हो। तो वर्क हमारा कंप्लीट सक्सेसफुल हो गया है मित्रों। तो अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।